हिचकी आती ही क्यों है और अचानक बिना किसी वार्निंग के बंद कैसे हो जाती है, एंड तक देखना क्योंकि इसका रीजन शायद तुमने कभी नहीं सुना होगा। हिचकी तब आती है जब हमारे लंग्स के नीचे मौजूद डायफ्राम मसल अचानक झटके से कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है। इससे हवा तेजी से अंदर जाती है और हमारे वोकल कॉर्ड्स तुरंत बंद हो जाते हैं। इसी वजह से हिच वाली आवाज निकलती है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि जल्दी जल्दी खाना, ज्यादा कोल्ड ड्रिंक पीना या बहुत हंसना भी हिचकी का रीजन बन सकता है। अब बताओ तुम्हारी हिचकी सबसे ज्यादा किस वजह से आती है? कमेंट में जरूर बताना। और ऐसे ही अमेजिंग साइंस फैक्ट्स के लिए लाइक करो और फॉलो करना मत भूलना।